क्या गाइस आप लोगों को पता है कि आसाम में इतना बाढ़ कहाँ से और क्यों आता है। जानकारी के लिए बता दूं कि आसाम में दो प्रमुख नदियां हैं। पहली है वो ब्रह्मपुत्र और दूसरा है वो बराक। इन दो के अलावा 48 छोटी छोटी और सहायक नदियां भी है। इस वजह से यहाँ बाढ़ का खतरा बहुत ही ज़्यादा होता है। आप लोग तो आजकल के इंटरनेट में ज़्यादातर देखे होंगे कि आसाम का हालत कैसा है। वैसे भी आप लोगों के पास बाढ़ आया है कि नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और वीडियो कहाँ से देख रहे हैं अपना शहर का नाम मेंशन करना। तो आसाम वासियों के लिए इस वीडियो को थोड़ा लाइक कर देना और अभी भी मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसे ही फैक्ट्स वीडियो आप लोगों के पास जल्दी चले।